मैं बांग्लादेश में हूँ, मेरे वहाँ से शांति, मैं इलेक्ट्रीशियन हूँ। ओके, मैंने अपने गाने के कबूल के गान के फैन हूँ। गाने का कबूल के गान के फैन है ये। गान में फेसबुक पेज पे आपको मैं बहुत प्रेम करता हूँ। 3 बार आ गया। मुझे बहुत चाहिए बांग्लादेश। I don't think he really is understanding his speechless to know that क्या हो रहा है। शांति जी, अब हम रख रहे हैं, बोलना है आपने गाने का कबूल जी को। इसके बाद मौका नहीं मिलेगा। उसके तो all emotional inside also having like heard this like love you type. Alright, thank you so much for coming here and doing this with us, for being such a beautiful sport and Asjad. Super Hits 93.5 Red FM. फोन करके बोला कि अक्सर लोग कहते हैं बड़ी शर्मनाक बात है, तो नाक को ही शर्म क्यों आती है, इस बात पे क्या हुआ जरा सुनते हैं। हेलो, बर्दाश्त नहीं करूंगा मैं, गलत बात तो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगा। अरे एक ही मिनट लगूंगा, फिर इसके बाद सोते रहो। थोड़ा जोर से बोलो, मैं तो जल्दी बोल ही लूंगा। कहते हैं उनकी सडम नाक हार हुई है, जिनकी फोन इसीलिए लगाया कि सडम नाक की जगह आप कहते थे सडम आँख। क्यों? क्योंकि आँखें तो गंदा देखती हैं, क्या आँखों को सडम नहीं आ सकती? सडम बाल भी खाने में आता है तो उसको सडम नहीं आ सकती। सडम कान भी गंदा सुनते तो कान को भी सडम। भाई साहब, जो आप लोग लिटिल